हे गाइस, वंस अगेन वेलकम बैक टू माय चैनल स्टडीज़ वीडियो। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम अमेरिकन लिटरेचर का फर्स्ट चैप्टर ऑल माय सन्स, जिसको लिखा है आर्थर मिलर ने, उसके फुल 3 एक्ट्स को कवर करेंगे। एंड फ्रेंड्स, अगर आप सेकेंड ईयर में एंड आपको नहीं पता आपका सिलेबस क्या है, सो मैंने सिलेबस का भी एक वीडियो बना रखा है, सो गो एंड चेकआउट, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। एंड फ्रेंड्स, आने वाले वीडियोस में आपको सेकेंड ईयर के नोट्स मिलेंगे, सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक, शेयर एंड कमेंट। एंड फ्रेंड्स, अगर आपको एमकॉम के फर्स्ट एंड सेकेंड ईयर के नोट्स चाहिए, सो ऑल्सो कमेंट डाउन। टिल देन एंजॉय द वीडियो।